आई होप अब सब लोग खैरियत से होंगे। मामू भी आए हुए हैं मामू के घर। इसमी की बर्थडे स्टार्ट होने लगी है, अभी 2:29 हुआ है और हमारा जो बर्थडे का प्लान बना हुआ है वो ये है कि 3 बजे के अराउंड केक काटना है। अभी गेस्ट आएंगे, बाकी सारे उन सबका वेट कर रहे हैं। आयत फातिमा बहुत ज़्यादा खुश हुई भी है, सबके साथ खेल रही है। यहाँ पे बलून्स के साथ, यहाँ पे फिश भी है, पैरट भी है मामू ने रखे हैं। ऐसे हेलो हेलो हाय एवरीवन, बाय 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 बाय। ओए आयत, ये हाथ में पकड़ो। डर है। नो अच्छा जाओ इतना मसाज ना। नहीं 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 चाहिए ना, पहले चुंच मार से ना। नहीं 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 मारेगा एक सहारा लेकिन आपके पाँव पे चढ़ेगा वो। इज इट अ ह्यूमन बीइंग? अच्छा ठहरो, मैं ऐसे पहले ये कर लेता हूँ, इधर बैठो। अब यहाँ पे स्किन नहीं पहले नहीं खाना नहीं है ये, बिल्कुल नहीं खाना। देखो ये देखो ऐसे नहीं खाना बिल्कुल। ऊपर चढ़ेगा। उंगली ऐसा उंगली अगर रख उंगली अगर कर इसने गिलास वो फीमेल है ना। अच्छा नहीं खाना पर कुछ भी नहीं करना। ये भी आई अच्छा दोनों आए और उसकी नाम है कि बाबा ये देखो बैठ गए दोनों। अच्छा इन्होंने पर कट्टे। अरे तो आपने उठाना है, वो भी पीछे आएगा। आपने उठाना है। वो भी पीछे आएगा देखना। उसको लग रहा है कि अच्छा मामा को कुछ भी नहीं। इसमें की बर्थडे की डेकोरेशन चेक करें, वेरी नाइस। ये बहुत सारे मामू ने माशाल्लाह पैरट्स रखे हुए हैं, अफ्रीकन लव बर्ड्स हैं। ये जो आपको नज़र आ रहे हैं ना पिंजरों के अंदर, ये बड़े वाले, इनके साथ ये आपको आगे टोकरियां टाइप नज़र आ रही हैं। ये टोकरियों के अंदर इन्होंने अपने बच्चे रखे हैं और इनके खाना देखें, कॉर्न्स खा रहे हैं। थोड़ा सा कैमरा शाय, ये देखें कैमरा सामने आता है तो छुप जाते हैं, लेकिन बहुत ही क्यूट हैं ये सारे माशाल्लाह। और कितने सारे पिंजरे, अगर आप पिंजरे काउंट करेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि कितने ज़्यादा सारे रखे हुए हैं यहाँ। फलियाज भी थे एक बड़े वाले सारे अंदर बड़े कुछ इनाज बड़े हैं अंदर डब्बियां अंदर बड़े ठंड भी है। बच्चे है ना वो अंदर बड़े होने बच्चे इसी बच्चे ये जो आगे टोकरियां हैं ना, इनके अंदर या तो इनके अंडे हैं या इनके बच्चे हैं। ये सारे ऑस्ट्रेलियन है ना? ये अफ्रीकन। अच्छा अफ्रीकन है। लव बर्ड ऑस्ट्रेलियन। मैं तोते चेक करना। ये अभी हमने एक टोकरी आपके लिए खुलवाई है, इसके अंदर आपको नज़र आएंगे इनके बच्चे। माशाल्लाह ये देखें कितने क्यूट हैं। अंदर ठंड की वजह से ऐसे कांप रहे हैं, लेकिन ये भी बंद करेंगे ना तो ये इनको ठंड नहीं लगती है। सर्दी मुआयना करेंगे। लाई शॉट Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your wishes come true. Happy
happy, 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 happy birthday to you. हाँ ओह आधा तो गिर गया What is this? Four. Flower. ये लो वाओ ये कितना प्यारा है टाइप को थैंक यू बोला एनीवेज रात को हम लोग काफ़ी लेट वापस आए थे क्योंकि ट्रैफिक भी बहुत थी। कल संडे था, संडे इवनिंग में आपको पता है कि बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होती है, रश होती है, तो काफ़ी लेट वापस पहुंचे, तो इस व्लॉग की एंडिंग में शूट नहीं कर सका। तो इसलिए अभी आज सुबह नेक्स्ट डे ये व्लॉग की एंडिंग कर रहा हूँ। तबीयत भी थोड़ी सी सही नहीं है, आपको आवाज़ से थोड़ा सा फील हो रहा होगा। इसमें के लिए बहुत सारी दुआएं, अल्लाह पाक आपको बहुत सारी खुशियाँ दे। इट वॉज अ वेरी वेरी नाइस इवेंट, एवरीबडी वॉज देयर टुगेदर। इट्स ऑलवेज नाइस व्हेन एवरीवन इज टुगेदर, यू ऑलवेज हैव फन। अगर आपने ये वीडियो अभी तक देखी है तो बहुत सारे लोग हमारी वीडियोस देखते हैं लेकिन चैनल में सब्सक्राइब नहीं है, तो सब्सक्राइब कर दें। हम आपसे मिलेंगे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।